सो गाइस, इस लड़की ने अपने टैलेंट के दम पर बीच रास्ते में एक ऐसा 3D ब्रिज बना दिया जिसे देखकर आप भी बिल्कुल शॉक हो जाओगे। इसलिए अगर आप उस 3D ब्रिज को देखना मिस नहीं करना चाहते तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। सो गाइस, जैसे कि तुम लोग अपने स्क्रीन पर देख सकते हो कि कैसे ये लड़की एक कोयले और कुछ कलर्स की मदद से बीच रास्ते में 3D ब्रिज बनाने की कोशिश कर रही है, जो कि बनाना बहुत ही मुश्किल बात है। इसलिए अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर देना और बगल वाले घंटे को भी जरूर प्रेस कर देना, ताकि मैं फ्यूचर में जब भी कोई ऐसी ऑसम वीडियो अपलोड करूं तो तुम्हें उसका पता सबसे पहले चलता रहे। सो गाइस, इस लड़के के द्वारा बनाई गई 3D ब्रिज तैयार हो चुकी है, जो कि देखने में मुझे तो काफी रियल लग रही है। आपको ये ब्रिज देखने में कैसी लगी कमेंट में लिख के जरूर बताना।